हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। एंड आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपनी सिनेमैटिक वीडियो में बीच बीच में जो फोटो क्लिक करने वाले साउंड इफेक्ट रहते हैं वो कैसे खुद से आप लोग बना सकते हैं। साउंड और ग्लिच इफेक्ट रहते हैं, ये कैसे आप लोग खुद से अपनी ओरिजिनल ऑडियो में लगा सकते हैं। और कई भाइयों ने मेरे को बोला भी था कि भाई क्या है ना कि आप बताओ कैसे ये साउंड इफेक्ट हम लोग फोटो क्लिक करने वाले लगा सकते हैं। तो वही आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। सो क्या है ना कि आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, लास्ट तक देखना, सारी चीज़ें आप लोग को डिटेल में ही समझाऊंगा। बाकी इस वीडियो को फटाक से स्टार्ट करते हैं। कैपकट एप्लीकेशन पे अपना एक वीडियो ऐड कर लेना, नॉर्मल सा वीडियो रहेगा, मैं आप लोग को सिर्फ सिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे एक आप लोग को भी ऐसी नॉर्मल सा वीडियो ऐड कर लेना। और फिर उसके बाद आप लोग को यहाँ पे ऐड ऑडियो पे क्लिक करके जो भी आप लोग का साउंड रहेगा जिस पे आप लोग क्या है कि ये फोटो क्लिक करने वाले साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं, उस वाले नॉर्मल साउंड को आप लोग को उठा के ले आना है। तो लगाना चाहता हूँ, तो ये वाले साउंड को मैं आप लोग को प्ले करके सुनाता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख सकते हैं, ये वाले साउंड पे एकदम प्लेन साउंड है, इसमें कोई भी फोटो क्लिक करने वाला साउंड नहीं है, ना ही इसमें कोई ग्लिच इफेक्ट है। कोई सा भी इसमें मैंने साउंड इफेक्ट नहीं लगाया। नॉर्मल क्या है कि मैंने ये वाले साउंड को लेके आया हूँ। आप लोग रील से इंस्टाग्राम रील से उठा सकते हैं, या फिर आप लोग यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं। जो भी आपको सॉन्ग पसंद लगता है वो वाले सॉन्ग को पहले डाउनलोड कर लेना। तो फिर इसके बाद आप लोग क्या है कि यहाँ पे ऐड कर लेना। इसमें कोई भी साउंड इफेक्ट नहीं लगा, मैंने आप लोग को तभी प्ले करके दिखाया ताकि आप लोग ये ना बोलो कि भाई इसमें ऑलरेडी पहले से फोटो क्लिक करने वाले साउंड इफेक्ट थे। ये प्ले करके देखते हैं और अपने हिसाब से हम लोग यहाँ पे साउंड इफेक्ट ऐड करते हैं। तो पहले सुनते हैं। जैसे कि एक यहाँ पे मुझे लगता है कि लगाना चाहिए, यहाँ पे देखना, यहाँ पे मेरे को लग रहा है कि एक साउंड इफेक्ट मुझे ऐड करना चाहिए। तो यहाँ पे लेके आएंगे और यहाँ पे हम जाएंगे। देखो बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस मिलेंगे। सो यहाँ पे आप लोग को ये ऑडियो पे क्लिक करना, हाँ ये वाला ऑडियो पे क्लिक करना है। और यहाँ पे भी ढेर सारे ऑप्शंस मिलेंगे, तो यहाँ पे आप लोग को साउंड पे क्लिक करना है। ठीक है, सो जो भी मैं यहाँ पे सर्च करूँ वही आप लोग को सर्च करना है। सो पहला जो रहेगा वो यहाँ पे हम लोग सर्च वाला आइकन पे जाएंगे। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे फोटो क्लिक क्लिक इफेक्ट। ठीक है, और भी आप लोग टाइप कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट लिख सकते हैं, फोटो क्लिक इफेक्ट। ठीक है, सो यहाँ पे हमने ये टाइप कर लिया। अभी यहाँ पे सर्च करेंगे। अभी आप लोग को मैं क्या है कि 4 और ऐसे इफेक्ट के नेम बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा सिनेमैटिक वीडियो में यूज़ करे जाते हैं, तो बिल्कुल लास्ट तक देखना। सो यहाँ पे आप लोग को ढेर सारे मिलने वाले हैं। थोड़ा सा नेट आपका क्या है कि फास्ट होना चाहिए। सो पहला तो ये वाला है, ठीक है, एंड दूसरा ये वाला है। तो इनमें से आप लोग को चेक करते जाना है, यहाँ पे ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। सो आप लोग का जैसे ही नेट फास्ट रहेगा वैसे ये काम करेंगे। तो मेरा भी यहाँ पे सही सारा नेट चल रहा है। यहाँ पे देखो ये वाला साउंड इफेक्ट आ गया। एंड अभी हम इसमें क्लिक करते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ करा जाता है। एंड ये भी देखते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को अपनी मर्ज़ी से क्या आना है कि सिलेक्ट करना होगा जो भी आपको अच्छा लगता है, तो वो आप लोग अपनी मर्ज़ी से करिएगा। सो यहाँ पे और भी देख लेते हैं हम। ये नहीं सही लग रहा, ये भी सही नहीं लग रहा, ये भी सही नहीं लग रहा, ये भी सही नहीं लग रहा। ये थोड़ा सा सही लग रहा था। ये भी सही लग रहा था, और ये भी सही नहीं है भाई। सो यहाँ पे हम लोग ये वाला यूज़ करेंगे, या फिर ये, या फिर ये, या फिर ये फर्स्ट वाला क्लिक करेंगे। ओके, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोग को प्लस पर क्लिक कर देना, तो ये आपके ओरिजिनल साउंड पे लग जाएगा। ये देखो, देखना भी। तो भाई बहुत हार्ड। ठीक है, सो इसके लिए आप लोग को क्या करना है, जो आपका जो साउंड अपन ने ऐड करा है इस पर क्लिक करना, और इसका जो वॉल्यूम रहेगा इसे आप लोग को यहाँ पे फुल कर देना। ठीक है, फुल करने के बाद इसका जो लेंथ रहेगी ये वाले साउंड की, यहाँ पे एरर मिल जाएंगे 1 2 3। सो ये जो छोटे छोटे एरर हैं इनको हटा देना, कुछ ऐसा रगड़ के ले आना है। जितने पे ये एरर दिख रहे हैं वहीं पर रखना है, या फिर आप लोग क्या ना कि इसे भी रख सकते हैं, एक को देखना भी। ऐसा भी आप लोग कर सकते हैं। अगर आप लोग को डबल साउंड चाहिए तो यहाँ पे आप लोग क्या है थोड़ा सा बढ़ा देना, तो ये डबल साउंड आ जाएगा। या फिर आप लोग को ये बड़ा वाला चाहिए तो इस तरीके से आप लोग बड़ा वाले को रख सकते हैं, और ऐसे कुछ करके आप लोग कर लेना। देखना, देखना अभी दिखाता हूँ। सो हमें क्या है कि वो फर्स्ट वाला सही लग रहा था, ये वाला। तो यहाँ पे हम लोग 2 साउंड लेंगे बस। ठीक है, सो यहाँ पे ये सही है। एंड इसको मैंने यहाँ पे फुल कर दिया। ठीक है, सो यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग अपनी वीडियो पे एक कट लगा देंगे। सो यहाँ पे लगा दिया। अब यहाँ पे क्या आना है कि हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कोई सा भी आप लोग क्या आना है कि इफेक्ट यूज़ करेंगे वो इसमें सूट कर जाएगा। जैसे कि मैं आप लोग को अभी दिखाता हूँ, थोड़ा सा नेट स्लो है। सो यहाँ पे हम जाएंगे लाइट इफेक्ट पे, और यहाँ पे कोई सा भी इफेक्ट ले लेंगे, जैसे कि ये वाला। देखना सूट कर गया, ये देखना अभी सूट करेगा एकदम, वीडियो में परफेक्ट आएगा। देखना तो आ गया ना परफेक्ट। तो इसी तरीके से उन लोग भी, बड़े बड़े क्रिएटर भी ऐसे क्रिएट करते हैं, तो आप लोग भी कर लेना। देखना, अब हम यहाँ पे साउंड पे देखेंगे, सॉन्ग पे कि कहाँ पे दूसरा हमें लगाना चाहिए, तो वो आप लोग को प्ले करके देखना होगा।
एक यहाँ पे मेरे को लगता है कि लगाना चाहिए। तो यहाँ पे हम जाएंगे ऑडियो पे और यहाँ पे साउंड पे क्लिक करेंगे। दूसरा मैं जो सर्च कर रहा हूँ वो आप लोग भी देख लो। यहाँ पे आप लोग को लिखना बूज, ऐसा करके लिखना है और यहाँ पे बूज साउंड इफेक्ट, ये रहा, ठीक है। ये आप लोग को सर्च कर लेना या फिर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना। सो यहाँ पे भी आप लोग को ढेर सारे मिलेंगे, जैसे कि ये रहा, ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं गाइस। देखना जो भी ये मैं बता रहा हूँ, ये जितने भी सिनेमैटिक वीडियो में यूज़ करें वही आप लोग को बता रहा हूँ। बहुत ज़्यादा मैंने रिसर्च करा है तभी आप लोग के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे ही आप लोग को फालतू का बता रहा हूँ। देखो फालतू का नहीं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मैंने ना सर्च करा है तभी आप लोग को ये चीज़ें बता। सो यहाँ पर मैं कोई एक ले लेता हूँ। ये पहला वाला सही लग रहा है मुझे, तो ये पहले वाले को मैंने सेलेक्ट कर लिया। एंड इसकी लेंथ मैं यहाँ तक रखूँगा, पहले ही मेरे को साउंड चाहिए बस। और इसका जो साउंड रहेगा उसे ना फुल करूँगा मैं, यहाँ पे इसका वॉल्यूम फुल कर दूँगा। अभी देखना, ये देखो, देखना भाई, थोड़ा और आगे लेते हैं इसे। ये सब आपको मैचिंग करनी पड़ेगी अपने साउंड के अकॉर्डिंग, जैसा आपका ऑडियो रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे एक कट लगा देंगे, 1 मिनट, यहाँ पे कट लगाएंगे। एंड यहाँ पे क्या आना है कि एक इफेक्ट यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे लाइट इफेक्ट पे जाके यहाँ पे ये वाला कोई सा भी यूज़ कर लेना जो आपकी वीडियो में शूट करे। मैं आप लोग को सिर्फ साउंड इफेक्ट के बारे में बता रहा हूँ बस, इसमें एडिटिंग नहीं सिखा रहा हूँ मैं आप लोग को, ठीक है। यहाँ पे ये भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं आप लोग को प्ले करके दिखाता हूँ, देखना। तो परफेक्ट है, इसी तरीके से आप लोग क्या नहीं कर सकते हैं। ये 1 मिनट अब दिखाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग साउंड पे देखेंगे कहाँ पे हमें तीसरा लगाना चाहिए। अब यहाँ पे साउंड पे क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पे तीसरा जो सर्च कर रहे हैं वो देख लो आप लोग। तो तीसरा यहाँ पे हम सर्च करेंगे, वो आप लोग को बताता हूँ मैं। सो यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे कैमरा, 1 मिनट, कैमरा शूटर, ये रहा, ठीक है। सो ये हम सर्च करेंगे। एंड यहाँ पे हम लोग को ढेर सारे इफेक्ट मिलने वाले हैं, प्ले करके दिखाता हूँ, देखना। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये सब यूज़ करने वाले हैं जितने मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और भी। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो भाई, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। जो भी अच्छा लगा वो यूज़ कर लेना। ये भी सही है, हाँ यही यूज़ कर लेते हैं। एंड इसकी लेंथ को कम रखूँगा एंड इसका जो साउंड रहेगा उसको बढ़ा दूँगा। एंड यहाँ पे एक मैं कट लगाऊंगा एंड यहाँ पे भी एक इफेक्ट यूज़ करके आप लोग को दिखा देता हूँ। सो जो भी चीज़ है मैं आप लोग को परफेक्ट तरीके से ही समझा रहा हूँ। देखना भी, देखना, देखना, देखना भाई, देखना। सो थोड़ा सा आगे कर लेते हैं इसे, 1 मिनट, अब देखना कि भाई परफेक्ट है, देखना अभी पे कर लेते ताकि पूरा वीडियो में आप लोग को समझा सकूँ। अब हम लोग और सॉन्ग को सुनते हैं और लगाते हैं। यहाँ पे लगाना चाहिए तो एक यहाँ पे ऐड करता हूँ, साउंड पे क्लिक करूँगा, ठीक है। एंड जो चौथा रहेगा वो भी आप लोग देख लो मैं क्या सर्च कर रहा हूँ। यहाँ पे लिखूँगा फ्लैश, फ्लैश, यहाँ पे फ्लैश लिखूँगा। साउंड लिख सकते हैं आप लोग, कैमरा लिख सकते हैं। बहुत सारे हैं यहाँ पे ये वाला ले लेंगे एंड इसको हम पूरा फुल कर देंगे, ठीक है। फुल कर दिया मैंने एंड इसका थोड़ी लेंथ कम करते हैं। अब देखना, बढ़िया है, बढ़िया है। एंड यहाँ पे एक हम लोग कट लगाएंगे एंड यहाँ पे मैं इफेक्ट भी आपको लगा के बता रहा हूँ, ऐसा नहीं। एक यहाँ पे लगाते हैं, यहाँ पे सर्च करेंगे फिल्म, फिल्म शूटर। एंड प्लीज़ यार लाइक कर देना, आप लोग लाइक नहीं करते यार, लाइक कर दो, कमेंट कर दो। सो यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ, ये देखो, ये देखो भाई, भाई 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 सब यूज़ करने वाले हैं। ये देखो भाई, बहुत ही प्यारे प्यारे साउंड इफेक्ट हैं। एक बार चेक जरूर करना, जो मैंने सर्च करा है वही आप लोगों को सर्च करना है। तो देख लेना जो भी सही लगे, बाकी नीचे देख लेना, वहाँ पे भी आप लोग को मिल जाएंगे। सो यहाँ पे इसको फुल रखेंगे। देखो यहाँ पे मैं साउंड के साथ साथ क्या ना कि आपको इफेक्ट भी लगा के बता रहा हूँ ताकि आप लोग ये ना बोले कि भाई मेरे में वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए मैं क्या ना यहाँ पे लगा के भी आपको बता रहा हूँ। सो यहाँ पे आप लोग देखना भी, देखना, देखना भाई, दिखाता हूँ। अगर आप लोग को यहाँ पे लगे कि ये पीछे तो इसे आगे कर देना हल्का सा, सो ये मैच कर जाएगा। अब यहाँ पे लास्ट में लगा,
एक यहाँ पे लगाएंगे। सो यहाँ पे जाएंगे, ओ सॉरी कट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम साउंड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे क्या यहाँ पे लिखेंगे क्लिक फ़ोटो, क्लिक साउंड इफ़ेक्ट, या फ़ोटो कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे एक तो वो खुद दे देता आपको, ये भी यूज़ करते हैं बहुत से ये वाला। सो यहाँ पे एक छोटा सा रहेगा एंड इसे फुल कर देते हैं। एंड यहाँ पे एक इफ़ेक्ट यूज़ कर लेते हैं कोई सा भी, बढ़ा दिया ऑलरेडी पहले से। एंड इसे थोड़ा सा आगे रखते हैं। यहाँ पे अब देखना, यहाँ पे मैच नहीं हो रहा, अब देखना। सो यहाँ पे हमारे सारे साउंड इफ़ेक्ट ऐड हो चुके हैं। मैं आप लोग को प्ले करके दिखाऊंगा अभी, देखना भी जहाँ जहाँ मैंने लगाए हैं वो सब प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ से देखना, यहाँ से स्टार्ट करा था, देखो ध्यान लगा के देखो। ओके, एक हो गया हमारा। अब दूसरा दिखाता हूँ, देखना ये देखो परफेक्ट है। तीसरा देखो, ये सारे साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करे गए हैं सिनेमैटिक वीडियो, वही आप लोग को बताया मैंने। ये चौथा देखो, अब यहाँ पे पाँचवा देखो, ठीक है भाई। और यहाँ पे लास्ट है देखो। तो भाई देखो यहाँ पे जितने ज़्यादा ये साउंड मैंने आपको बताया, ये सारे साउंड क्या है ना सिनेमैटिक वीडियो में यूज़ करे गए हैं। जो कि बड़े बड़े सिनेमैटिक भाई जो बनाते हैं वीडियो, वो लोग क्या ना कि इस तरह का साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं। मैंने आप लोग को बता दिया, क्योंकि मेरे को बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि भैया बताओ कैसे ये साउंड इफेक्ट लगाते हैं, कहाँ से क्या करते हैं। तो मैंने आप लोग को बता दिया। तो ऐसे आप लोग कमेंट करके मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई ये वाला वीडियो लेके आओ, इसका ट्यूटोरियल लेके आओ, आप लोग मेरे को बता सकते हैं। बाकी इसको कैसे यूज़ करना वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग क्या ना कि इसे सेव कर लेंगे। हम लोग क्या है ना कि इसे लो क्वालिटी में सेव करेंगे, क्योंकि हमें चाहिए सिर्फ साउंड। ये देखो हमारे सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप लोग क्या है ना कि अपना ओरिजिनल का ऑडियो में साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं फ़ोटो क्लिक करने वाले। तो जो भी मैंने आप लोग को बताया, आई होप आप लोग को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, वहाँ पे मैसेज करना। मैं आपको चलिएगा इस यहीं पे वीडियो को एंड कर देते हैं। आई होप आप लोग को ये वीडियो बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और मैंने अगर आप लोग को जरिए से भी हेल्प करी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय एंड जय श्री राम एंड जय माँ कालका।